ये खसी का मीट बन रहा है, आधा केजी है। देखिए देसी घी में बनाए हैं। ये घी है ना, छत्तीसगढ़ का यही घी सबसे फेमस है डेयरी का। पूरा इसमें 100 ग्राम घी दिए हैं और 50 ग्राम सरसों तेल से पहले बनाए हैं, उबाले हैं इसको। देखिए इस रोटी है, रोटी मोटरी बना गया है पूरा घी मार के एकदम। हाँ ये देखिए मीट बन गया।